अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में ट्रैक्टर के टायर बनाना सिखाऊंगा। तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। अगर आपको मेरी इस तरह की टेक्निकल वीडियो पसंद आती है तो मेरे इस चैनल डाई इंजीनियर को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि इस तरह की टेक्निकल वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे।